तुमसे बोल रही हूँ, उठो। क्या हो रहा है यहाँ पे? हाँ? ये क्या कर रहे हो तुम? और जिंदगी में क्या करना चाहते हो? मैं जिंदगी में जिंदगी जीना चाहता हूँ। मगर क्यों? और खूब सारा दारू पीना चाहता हूँ। और दारू पी के नाली में लेटना चाहता हूँ। नाली में ही क्यों लेटना चाहते हो? और भी बढ़िया जगह है। क्योंकि मेरे फेवरेट जगह ही नाली है। मतलब तुमसे कोई भी सवाल करो तो उल्टा जवाब ही दोगे? जब मैंने शर्ट ही उल्टी पहनी है तो जवाब तो उल्टा दूंगा ही ना। हमारे यहाँ ऐसा ही